নমস্কার, দেখছেন কলকাতা টিভি, আমি সুচেতনা রয়েছে আপনাদের সঙ্গে। শুরু করছি সংবাদের সারাদিন। আর এখন শুরুতেই যে খবরের দিকে নজর রাখবো, গোদরেজ বাজারে নিয়ে গেল তাদের নতুন একটি খাদ্যপণ্য রেডি টু কুক, গোদরেজ ইয়ামিজ। এবং সেই গোদরেজ ইয়ামিজ এর উদ্বোধন, শুভ উদ্বোধন আজ হয়ে গেল মুম্বাইয়ে। এবং সেখান থেকে, সেই অনুষ্ঠান থেকে আমাদের সঙ্গে সরাসরি রয়েছেন আমাদের প্রতিনিধি সুচন্দ্রিমা। সরাসরি চলে যাচ্ছে সুচন্দ্রিমার কাছে। সুচন্দ্রিমা, তুমি এই অনুষ্ঠানে এখন রয়েছো মুম্বাইয়ের। আজ গোদরেজ উদ্বোধন করলো তাদের এই নতুন রেডি টু কুক প্রোডাক্ট, এই ইয়ামিজ এর। সেখানকার ছবিটা ঠিক কি সুচন্দ্রিমা? দেখো সুচেতনা, তুমি যেমনটা বললে, ভরসার অন্যতম নাম গোদরেজ, আমরা সেটা প্রত্যেকেই জানি। গোদরেজ টাইসন ফুড লিমিটেড খাদ্যপণ্যের জগতে তাদের এই নাম পরিচিতি অনেকেই এখন জেনে গিয়েছেন তাদের রেডি টু কুক প্রোডাক্টের সৌজন্যে। রেডি টু কুক প্রোডাক্ট মানেই আমরা জানি, যারা আমরা কর্মব্যস্ততার মধ্যে খাদ্য রসিক মানুষ, তারা চটজলদি কিছু খাবার বানিয়ে পেটকে মনকে আনন্দ দেয়। এবং রেডি টু কুকের এই দুনিয়ার মধ্যে আরও অনেক প্রতিযোগীরাও রয়েছেন, কিন্তু গোদরেজ ইয়ামিজ এমন একটা প্রোডাক্ট যেটা বিশেষ করে প্রিজার্ভেটিভ ফ্রি হওয়ার দাবি করে, যার কারণেই শুধুমাত্র খাদ্য রসিকদের কাছে নয়, যারা সচেতন মা, যারা বাচ্চাদের এই ধরনের খাবার দিতে পছন্দ করেন, তাদের কাছেও কিন্তু একটা বিশাল ভরসার জায়গা রয়েছে। আমি এই মুহূর্তে বসে রয়েছি মুম্বাইয়ে গোদরেজ এই অফিসে, যেখানে আজ গোদরেজ ইয়ামিজের এই প্রোডাক্ট উদ্বোধন হয়। এবং আমার সঙ্গে রয়েছেন মিস্টার অভয় পার্নেকর, গোদরেজ টাইসন ফুড লিমিটেডের সিইও। আপকা বহুত বহুত স্বাগত হ্যায় কলকাতা টিভি মে। আই হোপ ইউ আন্ডারস্ট্যান্ড দ্য বেঙ্গলি হোয়াট আই স্পিক। I could understand 80% of it. As I said, it's a pleasure to be with you because I started my career 22 years back in Kolkata. So it's great to be with you here on this TV. Okay. So I started with the name of Godrej with trust. Trust and Godrej is one of those words in India which are the related to Indians. Every Indians, they lock their house. And the, apart from that, Godrej Food Tyson, unka jo kaam hai, Godrej Yummies, इस साल में तीसरा ये लॉन्च है आप लोगों का। तो रेडी टू कुक फूड आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है, एंड उसकी वजह से सिर्फ जो फूड लवर्स है उनके लिए नहीं, जो मम्मीज़ हैं उनके लिए भी एक भरोसे का जगह पे ले आया है। तो हाउ यू मेक दिस प्रोडक्ट सो रिलेटेबल टू दैट रीजन? देखिए, जैसे अभी हमने बात की थी, तो यमीज जो ब्रांड है, बिकॉज ऑफ बीइंग फ्रॉम द हाउस ऑफ गोदरेज, ब्रिंग्स दैट ट्रस्ट। हमने अभी एक रिपोर्ट भी, एक स्नैकिंग रिपोर्ट, एक रिसर्च करवाई थी, उसमें वी गॉट टू नो दैट सेफ्टी एंड टेस्ट आर टू ऑफ वेरी की पैरामीटर्स फॉर विच एनी मदर, father, anybody in the family, they use that criteria to choose the products. Our technology, which is an IQF technology for this specific launch that is in the veg range, one of our third launch in this year, it's made with the IQF technology, jise hum kehte hain individual quick freeze technology. Is technology ki madad se hum products ko individual pieces ko freeze karte hain, bahut rapid freezing karte hain, aur us technology ki wajah se प्रोडक्ट की जो टेस्ट, स्मेल या जो भी ओरिजिनल एट्रीब्यूट्स रहते हैं वो बहुत अच्छे से उसमें रह पाते हैं, ताकि जब आप रेडी टू कुक, जब फाइनल स्टेप घर में ईदर द मदर और द फादर और एनीबडी हु इज कुकिंग एट होम लास्ट स्टेप करते हैं, तो प्रोडक्ट की जो कैरेक्टरिस्टिक हैं वो वैसी ही रहती हैं जैसे कि उस समय जब फ्रीजिंग के टाइम पर रही थी। तो ये एक प्रोडक्ट जो एक्सपीरियंस है वो लोगों को ये कॉन्फिडेंस देता है दैट दिस टेक्नोलॉजी based without any added preservatives, this is something that is safe and good for my kids. तो आपने जो कहा, इन सब में से जर्नलिस्टिक इंस्टिंक्ट से मैं फिर से IQF पे मेरी ध्यान गया। एंड रिसर्च में मैंने एक बार एक पढ़ा है कि वुमेन जो है मेन से ज़्यादा इस बारे में जानकारी रखते हैं, पर ये IQF टेक्नोलॉजी क्या है? एंड आप इससे, क्योंकि रेडी टू कुक फूड एक टाइम पीरियड होता है, आप फ्रिज में ज़्यादा दिन उसे नहीं रख सकते, अगर ये प्रिजर्वेटिव फ्री है तो और भी चिंता का विषय हो सकता है, तो उस बारे में आप क्या डिटेल्स हैं? देखिए, IQF टेक्नोलॉजी बेसिकली, एज आई सेड, इज़ द इंडिविजुअल क्विक
फ्रीजिंग टेक्नोलॉजी एंड यू आर एब्सोल्युटली राइट, हमने जो रिपोर्ट की थी उसमें यही निकला था कि जो मदर्स हैं या वुमेन हैं घर की, उन्हें इस टेक्नोलॉजी के बारे में मेन से ज़्यादा पता था, विच डिडंट कम एज अ सरप्राइज टू मी एट लीस्ट, वुमेन आर मोर नॉलेजेबल। तो ये टेक्नोलॉजी जो है, अगर आप सिंपल भाषा में इसके सोचेंगे तो घरों में हम, जैसे विंटर्स आती है, मटर वगैरह आते हैं, घर में हम मटर को छील के उसको फ्रीज़र में रख देते हैं, ये एक तरह से वही टेक्नोलॉजी है। इसमें बस एक इंडिविजुअल क्विक फ्रीज में अंतर ये रहता है कि रादर देन फ्रीजिंग एज अ बैच और इन बल्क, हम लोग इंडिविजुअल आइटम्स, जो नगेट जैसे ये स्टार्स प्रोडक्ट है, इंडिविजुअल आइटम्स को 50 डिग्री प्लस जब वो निकल के आते हैं फ्रायर से, उसके बाद एक बड़े फ्रीज़र में उसे सीधे 40 मिनट के अंदर -35 डिग्री पे ले जाते हैं। तो उस तरह से उसकी प्रोडक्ट की जो वो उस तरह फ्रीजिंग करने से, एक तो वो प्रोडक्ट आपस में साथ साथ पास में चिपकते नहीं हैं, आइस क्रिस्टल फॉर्मेशन नहीं होती है, और प्रोडक्ट की जो ओरिजिनल कैरेक्टरिस्टिक है वो रिटेन्ड रहती हैं, क्रिस्पी रहता है। और फिर वो प्रोडक्ट जब पैक हो जाता है तो -35 से वो -18 डिग्री पे अपनी पूरी शेल्फ लाइफ में रहता है। -18 डिग्री पे, जो कि पैक पे भी इंस्ट्रक्शन रहती है, अगर ये प्रोडक्ट रहेगा तो इसकी शेल्फ लाइफ 9 महीने की शेल्फ लाइफ रहती है। एंड लाइक यू वुड नो कि घरों में भी हम जो भी चीज़ फ्रीज़र में, अगर फूड आइटम भी रखते हैं, उनकी शेल्फ लाइफ बहुत लंबी हो जाती है। तो ये इसी तरह की टेक्नोलॉजी है जिससे इट इंश्योर्स दैट बिना किसी प्रिजर्वेटिव को हम ऐड नहीं करते हैं, उसके बावजूद भी ये शेल्फ लाइफ हमें 9 महीने की सेफली मिलेगी। क्योंकि मैं ईस्ट से हूँ, कोलकाता से आई हूँ यहाँ पे, तो कहाँ कहाँ पे ये अभी मिल रहा है एंड किस किस सिटी में? क्योंकि जहाँ दिखा जाता है कि मॉल्स में या फिर किसी जगह में ही ऐसे रेडी टू कुक प्रोडक्ट्स मिलते हैं, ना कि जो शॉप्स है लोकल, वहाँ पे बहुत कम मिलता है। और आजकल ऑनलाइन इतना ऐप हो गया है तो उससे भी घर पे आप ला सकते हैं, तो कहाँ कहाँ पे मिल रहा है? एंड माय पॉइंट इज़ कि मैंने वहाँ पे भी पूछा था कि कोई बंगाली फ्लेवर कुछ ऐड होगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ देम इज़ ऑन बेस्ड ऑफ पोटैटो। नो, वेरी गुड क्वेश्चन। सो हमारी जो इसमें अवेलेबिलिटी है, लाइक यू राइटली सेड, अभी की डेट में अगर मैं कोलकाता की बात करूं तो हमारे जो स्पेंसर्स के सारे आउटलेट्स हैं वहां हम अवेलेबल हैं। हम काफ़ी सारे आपके नेबरहुड में जो स्टोर्स हैं वहां भी अवेलेबल रहते हैं। जिन भी स्टोर्स में बेसिकली फ्रोज़न प्रोडक्ट को फ्रीज़र में रखने की सुविधा होती है, हम वहां अवेलेबल होते हैं। हमारी कोशिश ये भी रहती है कि इस प्रोडक्ट को जैसे जैसे हम इसका डिस्ट्रीब्यूशन बढ़ाएँ, अच्छी सेल वाले आउटलेट्स को हम लोग भी एक फ्रीज़र प्रोवाइड करते हैं, ताकि उनकी भी कैपेबिलिटी और उनकी भी कैपेसिटी सेल करने की बढ़ सके। इसके अलावा ई कॉमर्स के जो भी प्लेटफॉर्म है, जैसे स्विगी, इंस्टामार्ट हुआ या ऐसे प्लेटजेप्टो, इनके थ्रू हम ई कॉमर्स पे भी अवेलेबल हैं। आज की डेट में हमारी लगभग सेल इन तीनों ही चैनल से, या तो हमारे नेबरहुड स्टोर हों या मॉडर्न ट्रेड हों या ई कॉमर्स से, लगभग बराबर बराबर आती है। और जहाँ की आपने कहा कि कोलकाता के लिए प्रोडक्ट्स के लिए, कोलकाता में हमने ये देखा है हमारे पोर्टफोलियो में जो नॉन वेजिटेरियन प्रोडक्ट्स हैं उनका अडॉप्शन ज़्यादा है। तो वेदर आप कहें चिकन नगेट्स, वेदर आप कहें चीज़ नगेट्स, इस तरह के नॉनवेज जो प्रोडक्ट हैं उसका अडॉप्शन, कोलकाता हमारे लिए बहुत स्पेशल सिटी है उस मामले में। पर अब हम ये भी देख रहे हैं जैसे जैसे लोग, मतलब काफ़ी तरह के लोग जिनकी केवल वेजिटेरियन पसंद है, पोटैटो बेस्ड प्रोडक्ट उनकी नेक्स्ट चॉइस होती है। बिकॉज करीब वो इसी रिपोर्ट में अगर हम देखें तो 2/3 लोग, 62% लोग करीब ये कहते हैं कि हमारी स्नैकिंग की चॉइस में वेज में अगर हम जाएं तो आलू या पोटैटो बेस्ड प्रोडक्ट्स मेन रहेंगे। तो इसलिए हम ये प्रोडक्ट उसमें लेके आए हैं स्पेसिफिकली कोलकाता के लिए। अब हमारा फोकस आगे चल के जो प्रोडक्ट्स जैसे ब्रेकफास्ट सॉसेजेस हैं, ये इसका सबसे हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन हमारा ईस्ट मार्केट से आता है, तो इन प्रोडक्ट्स पे हम अब काम कर रहे हैं कि इनको थोड़ा वहाँ पे हम ज़्यादा एक्सपेंड कर सकें। यही मेरा नेक्स्ट सवाल था कि आने वाले समय में हम गोदरेज यमी से क्या मिलेगा, क्योंकि आपके कंपटीशन में आईटीसी भी है, मकेन भी है, तो उस हिसाब से जो प्रिजर्वेशन फ्री का आप दावा कर रहे हैं, तो उस हिसाब से नेक्स्ट क्या आने वाला था फिश के ऊपर कुछ? क्योंकि कोलकाता वालों ने फिश के ऊपर काफ़ी आइटम, आपने भी खाया होगा वहाँ पे, तो क्या आ सकता?
देखिए हमारे जो हमारे एक डेडिकेटेड आरएनडी लैब है, स्टेट ऑफ द आर्ट आरएनडी लैब, उसमें जो लोग काम करते हैं वो कंटिन्यूसली एक इनोवेशन पाइपलाइन पे काम करते हैं आने वाले नए प्रोडक्ट्स के लिए। तो मैं इंडिविजुअल डिटेल्स बिकॉज ऑफ कॉम्पिटिशन रीजन तो नहीं बता पाऊंगा हम किन प्रोडक्ट्स में जा रहे हैं, पर जैसा कि आपने देखा कि हम ये ज़रूर इस चीज़ का ध्यान रखते हैं कि हर रीजन की जो लोकल ज़रूरतें या जो टेस्ट प्रोफाइल है या जिस तरह की उनकी नीड्स हैं उसको हम एड्रेस ज़रूर करें। तो अभी के लिए ये मैं कहता हूँ ऑलरेडी जो प्रोडक्ट हमारे इसमें नॉन वेजिटेरियन जैसे ब्रेकफास्ट सॉसेजेस, चिली सॉसेजेस, चिकन बेस्ड प्रोडक्ट, इन्हीं को हम ईस्ट मार्केट में और ज़्यादा अफोर्डेबल पैक्स में भी और इनका डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपैंड करेंगे। एंड देन एज एंड व्हेन वी एक्सपैंड द कैटेगरी यू विल बी द फर्स्ट वन टू देन नो। वन क्वेश्चन, व्हाइट स्टार, इट्स फॉर द शेप और फॉर द नेम दैट इज बिलोंग टू इंडियाज न्यू स्टार? So that's a very good way of putting it. Actually, I think you're asking कि पहले क्या आया, नाम आया या shape आया? तो दोनों एक तरह से साथ में ही आए, but interestingly जो what you're saying, the shape is this unique. ये इससे what it allows is product को crispy रखने में मदद करता है। ये shape हमने research में देखा that जब frying के बाद इस शेप से सबसे ज़्यादा क्रिस्पीनेस और सबसे ज़्यादा ओरिजिनल टेक्सचर प्रोडक्ट का रहता है। एंड देन इट वाज जस्ट अ एडेड बोनस कि बिकॉज ऑफ द स्टार शेप वी कुड नेम इट द स्टार्स एंड इट्स द नेक्स्ट अपकमिंग स्टार इन द फ्रोजन फूड्स कैटेगरी। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू वेरी मच, प्लेजर वाज ऑल आवर्स, थैंक यू एंड थैंक्स फॉर बीइंग हियर। थैंक यू। আমরা কথা বললাম অভয় পার্নেকার, সিইও গোদরেজ টাইসন ফুড লিমিটেডের, এবং তুমি যেমনটা শুনলে এবং দর্শকদের জন্য একটা ভরসা জায়গা নিয়ে আবারও এলো গোদরেজ ইয়ামিজের এই ফুড প্রোডাক্ট সুচেতনা। অনেক ধন্যবাদ, অনেক ধন্যবাদ সুচন্দ্রিমা, সরাসরি মুম্বাই থেকে আমাদের সঙ্গে ছিলেন আমাদের প্রতিনিধি সুচন্দ্রিমা। এবং গোদরেজ নিয়ে এলো তাদের নতুন এই ফুড প্রোডাক্ট, রেডি টু কুক ফুড প্রোডাক্ট ইয়ামিজ। এবং আশা করা যায় যে যারা ভোজন রসিক তাদের কাছে কিন্তু জনপ্রিয়তা পাবে এই গোদরেজের এই নতুন পণ্য, নতুন খাদ্যপণ্য গোদরেজ ইয়ামিজ। চটচলতি রান্না হবে, রসনা তৃপ্তিও হবে, সময় সাশ্রয় হবে, সব দিক থেকে কিন্তু লাভজনক এই গোদরেজের ইয়ামিজ।